नाउ मूव टू इट्स पार्ट नंबर 6, द नेगेटिव ऑफ माइनस 5 डज नॉट एग्जिस्ट. ये फॉल्स स्टेटमेंट है, क्योंकि ये नेगेटिव माइनस 5 का नेगेटिव एग्जिस्ट नहीं करता. ये कह रहे हैं नेगेटिव एग्जिस्ट करता है. द नेगेटिव ऑफ माइनस 5 इज प्लस 5. ओके, नाउ मूव टू द नेक्स्ट पार्ट. नेक्स्ट पार्ट दे आर सेइंग 2 मल्टीप्लाई बाय 3 प्लस 5 इज इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई बाय 3 प्लस 2 मल्टीप्लाई बाय 5. ओके, हाउ यू विल सॉल्व इट? फर्स्ट टेक इट्स लेफ्ट हैंड साइड, दिस इज इट्स लेफ्ट हैंड साइड. सो द रूल इज, फर्स्ट यू हैव टू सॉल्व द ब्रैकेट एलिमेंट्स. एट 5 एंड 2 3 यू विल गेट 8. 5 6 7 8 8. नाउ मल्टीप्लाई 8 विद 2. 8 2s are 16. 16 is the answer. Now moving to the right hand side. First, according to De Maistre rule, what is De Maistre? This is, first you have to multiply, then the addition operation is performed. So there are two signs in this side, multiply and plus. First you have to multiply these two terms. And these two terms, whatever the answer of these two terms come, add it up. Now 2 3s are 6 plus 5 2s are 10. Add these two terms, you can get 16. So left hand side is equal to right hand side, so it is a true statement. Solve its next part by yourself. Okay, next two parts by yourself. I am going to solve its last part. So its part number 10 is 27 plus minus 27 is equal to 54. So 27 plus minus, first multiply the sign, plus minus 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 27. 27 is equal to 54. So the sign with the first 27 is not given, so it means the sign with first 27 is plus. Whenever any value come with plus and minus sign also, so the answer is always 0. So it is equal to 0. 0 is equal to 54. As you see that the values on the both sides of the equation are not same, so it is a false statement. Okay? It is false. Now I am going to solve its question number 2. Simplify the following. Question number 2, I am going to solve its first part. Its first part is minus 29 plus minus 11 plus 40. So minus 29 plus minus minus 11, then plus 40. So minus minus is plus. 29 में आपने 11 प्लस किया तो आपके पास क्या आ गई है वैल्यू बॉयज गर्ल्स? 29 प्लस 1 इज 29 में 1 प्लस करेंगे तो 30 हो जाएगा. देन 10 प्लस करें तो हमारे पास ये 29, आपको एडिशन नहीं आती तो आप रफ वर्क में ऐसे कर सकते हैं, क्योंकि माइनस माइनस इज प्लस. ऑपरेशन कौन सा परफॉर्म करने लगी हूँ मैं इस पे? प्लस का. प्लस का ऑपरेशन होगा 9 प्लस 1 इज 10, 0 1 कैरी, 2 प्लस 1 प्लस 1 2 3 4 4 40. 40 हमारे पास आ जाएगा. ये टर्म जो है विद इट साइन एज इट इज नीचे आ जाएगी, लेकिन इस टर्म के साथ क्या साइन आएगा बॉयज? इस टर्म के साथ क्या साइन आएगा? आप देखें कि 11 के साथ भी माइनस साइन है, 29 के साथ भी माइनस साइन है. सो 29 इज ग्रेटर देन 11, सो द साइन विद 29 इज माइनस. सो द आंसर साइन, द साइन विद आंसर इज आल्सो माइनस. नाउ यू सी द सेम वैल्यूज विल कम विद डिफरेंट साइन. व्हेन एवर द सेम वैल्यूज विल कम विद डिफरेंट साइन, सो विद द आंसर इज 0. सो 0 इज द आंसर. ओके, this is the method how you solve its remaining parts. It's your assessment. You have to solve its second, third and fourth part by yourself. Okay, I just repeat the concept again. First multiply these two signs, plus minus minus, remove the brackets, you will get this. According to De Maistre rule, first
I am going to form perform addition. So starting from here माइनस माइनस एस प्लस हम लोग प्लस करेंगे. 29 में 11 प्लस किया मैंने तो हमारे पास 40 आया, लेकिन बड़ी वैल्यू हमारे पास 29 थी, उसका साथ माइनस का साइन आ गया. ये वैल्यू एज इट इज़ नीचे आ गई. जो जब भी सेम वैल्यूज डिफरेंट साइंस के साथ आए तो आंसर जीरो आता है. तो सो द आंसर इज जीरो. ओके, होप यू अंडरस्टैंड हाउ यू हैव टू सॉल्व दिस पार्ट. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू सॉल्व इट्स क्वेश्चन नंबर Question number 9. What is question number 5? Find the product of the following using quicker grouping in each case. I am going to solve its first part. I am going to solve its second part because first part is most very simple. You can solve it easily. Okay, moving to its part number 2. Its part number 2 is minus 23 is multiplying with 100, then it is multiplying with 10. Okay, first I'm multiplying 100 with 10. Okay, multiply 100 with 10 in the rough work. 0 0 0 0 0 0 0 0 1 0 0, then putting cross sign here, then 1 is going to multiplying with each term. 1 0 0 1 0 0 1 1 1. The next step is you have to add up 0 as it is. 0 plus 0 is 0, 0 plus 0 is 0, and 1 will come as it is. So whenever I multiply 100 with 10, I will get 1000. So 1000 will be the answer. और अब आप देखें द साइन, देर इज़ नो साइन गिवन विद 100, सो आई अज्यूम डेट द साइन विद 100 इज प्लस एंड द साइन विद माइनस 10 इज गिवन, इट इज माइनस. सो इन मल्टीप्लीकेशन द साइंस आर जस्ट गोइंग टू बी मल्टीप्लाई प्लस माइनस माइनस, सो द साइन विद आंसर इज माइनस. दिस टर्म विल कम एज इट इज इन द नेक्स्ट स्टेप. ओके, माइनस 23. Now minus 23 is multiplying with 1000. In the rough work, I am going to multiply 23 with 1000. Writing greater value above and smaller value below. 3 0s are 0, 3 0s are 0, 3 0s are 0, 3 1s are 3. Now multiplying 2 with all values 0, 0, 0 and 2 1s are 2. 0, 0, 0, 3 plus 0 is 3 and 2 will come as. You will get 23,000. So the answer is 23,000. The next step is what these signs are going to be done with these two signs. So in multiplication, minus minus is plus. You have to learn these rules of multiplication. These are the rules of multiplication. Minus, whenever the minus value is going to be multiplying with minus value, you will get the sign with the answer will be plus. Whenever plus value is multiplying with a plus value, you will get the sign positive sign with the answer. Whenever negative value is going to be multiplying with the positive value, you will get the sign with the answer is negative. Whenever the positive value is going to be multiply with a negative value, the sign with the answer will be negative. Before starting question number 9, you have to learn these rules. Okay, these rules are going to be applied in the questions. Okay, I have applied this rule. When I multiply 100 with 10, I will get 1000. So how the sign negative come, as there is no sign with 100, so I assume either plus ka sign hai, plus minus minus according to rule, plus plus minus minus, to answer ke saath kya sign aayega, minus. तो इसलिए मैंने 100 के साथ माइनस साइन पुट किया है. ओके, ये माइनस का साइन पुट किया था. आप देखें हम लोगों ने 23 को 1000 से मल्टीप्लाई तो कर दिया, साइन क्या आएगा, माइनस माइनस अकॉर्डिंग टू रूल, माइनस माइनस इज प्लस, तो आंसर के साथ तब प्लस का साइन आया है. होप यू अंडरस्टैंड द रूल. राइट इट डाउन विद दिस क्वेश्चन एंड सॉल्व इट्स रिमेनिंग पार्ट्स, टू पार्ट्स. इट्स पार्ट नंबर 1 एंड पार्ट नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 9.
पार्ट वन एंड थ्री इज योर होमवर्क. ओके, नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 12. इन क्वेश्चन नंबर 12 यू हैव टू कंप्लीट द फिलिंग इन द ब्लैंक्स अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर्टीज. हेयर दे आर गिवन डिफरेंट प्रॉपर्टीज. Now move to question number 12. These are the filling in the blanks. Now first you have to know its associative, distributive and commutative property. According to you have to learn them first. Okay, associative property of multiplication is A multiplied by B multiplied by C is equal to A multiplied by B multiplied by C. This is the associative property of integers while performing multiplication operation. Now come to distributive property of multiplication or addition. So A multiplied by B plus C and A multiplied by B plus A multiplied by C, this is distributive property. And what is the commutative property of multiplication? That is A multiplied by B is equal to B multiplied by C. आपको वो क्वेश्चन पढ़ने से पहले ये तीनों प्रॉपर्टीज़ आपको ज़ुबानी याद होनी चाहिए. ठीक है, ये आपने प्रॉपर्टीज़ तीनों याद करनी है, देन मूव टू इट. अगर हम ये देखें प्रॉपर्टी हम लोगों ने क्या पढ़ी थी, हमने पढ़ी है ए मल्टीप्लाई बाय बी मल्टी बी प्लस सी इज इक्वल टू ए मल्टीप्लाई बाय बी प्लस बी मल्टीप्लाई बाय सी. तो हम ये सपोज करते हैं दिस इज ए दिस इज बी एंड दिस इज सी. सो दिस इज ए दिस इज बी दिस इज ए एंड दिस इज बी सी. ये हमारे पास प्रॉपर्टी थी. अब देखें हमारे पास अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी क्या थी, ए मल्टीप्लाई बाय B प्लस सी इज इक्वल टू ए मल्टीप्लाई बाय बी प्लस ए मल्टीप्लाई बाय सी. तो फर्स्ट हमारे पास जो है फिलिंग इन द ब्लैंक्स क्वेश्चन नंबर 12 में फर्स्ट जो है वो है 2 मल्टीप्लाई बाय 3 प्लस ब्लैंक ब्रैकेट क्लोज 2 मल्टीप्लाई बाय 3 प्लस 2 मल्टीप्लाई बाय माइनस 3. अब आप देखें ये हमारे पास A है, देन मल्टीप्लाई साइन, देन ये मेरे पास बी है, सी इज नॉट गिवन हेयर, देन इट इज ए दिस इज बी सेम मल्टीप्लीकेशन साइन इज प्रेजेंट इन बिटवीन देम, देन प्लस देन ए एंड देन सी. सो अब देखें हमारे पास यहाँ तो सी गिवन है माइनस थ्री, तो यहाँ सी की वैल्यू हम लोगों ने क्या पुट करनी है, माइनस थ्री. अगर आपको ये प्रॉपर्टी जुबानी याद होगी तो आप ये फिलिंग इन द ब्लैंक्स इजीली सॉल्व कर लेंगे. सो इन दिस फिलिंग इन द ब्लैंक डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इज अप्लाइड ओके. यू हैव टू लर्न द प्रॉपर्टी फर्स्ट, देन यू आर एबल टू सॉल्व द फिलिंग इन द ब्लैंक्स पार्ट. नाउ आई एम गोइंग टू सॉल्व द सेकेंड ब्लैंक, दैट इज माइनस थ्री मल्टीप्लाइंग विद माइनस फोर प्लस ब्लैंक करली ब्रैकेट क्लोज माइनस थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव. सो अब हम लोगों ने करली ब्रैकेट को सॉल्व करना है, यहाँ वैल्यू वो पुट करनी है जिससे हमारे पास फाइव आंसर आना चाहिए, क्योंकि माइनस थ्री इज सेम ऑन बोथ साइड एंड इट देन द मल्टीप्लाई साइन. अब ये डिफरेंस है, हम लोग माइनस फोर में क्या प्लस करें या माइनस करें, प्लस करेंगे तो हमारे पास फाइव आएगा. अब देखें माइनस में अगर नाइन अगर हम इधर पुट कर दें नाइन तो फाइव बन जाता है ना, माइनस फोर एंड प्लस नाइन, प्लस माइनस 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 ऑपरेशन इज परफॉर्म. नाइन में से फोर सब्ट्रैक्ट किया आपके पास फाइव आ गया, और बिगर वैल्यू नाइन है तो उसके साथ प्लस का साइन, तो ये फाइव, तो इधर इस ब्लैंक में नाइन आएगा. नाउ मूव टू द नेक्स्ट ब्लैंक, इट्स योर होमवर्क. इट द ब्लैंक नंबर थ्री ऑफ क्वेश्चन नंबर 12 इज होमवर्क. इट विल बी लाइक ब्लैंक नंबर वन, सो ट्राई इट बाय योरसेल्फ. स्टिल इफ यू फाइंड एनी प्रॉब्लम रिलेटेड टू आवर फर्स्ट लेक्चर यू कैन आस्क मी सॉल्व दीज ऑल क्वेश्चंस प्रॉपरली. ओके, बेस्ट ऑफ लक स्टूडेंट, अल्लाह हाफिज़.